الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين بسم الله الرحمن الرحيم Dear viewers, آج ہمارا تیسرا لیکچر ہے اس سلسلے کا جو ہم نے کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے شروع کیا تھا اور پچھلے لیکچر میں جو ہمارا دوسرا لیکچر تھا اس میں میں نے کیٹیگوریکلی آپ کو کہا تھا کہ نیکسٹ جو ہمارا لیکچر ہوگا اس میں ہم منٹو مارلے ریفارمز کے بارے میں بات کریں گے منٹو مارلے ریفارمز کو ہم گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1909 بھی کہتے ہیں اس کا ایک اور نام انڈین کونسل ایکٹ 1909 بھی ہے تو یہ تینوں ناموں سے اس کو پہچانا جاتا ہے سو یہ منٹو مارلے ریفارمز کے حوالے سے میں نے بات کی تھی کہ اس کو ہم اگلے لیکچر کا حصہ بنائیں گے موضوع بنائیں گے اور اسی طرح پھر ہم آگے بڑھتے چلے جائیں گے منٹو مارلے ریفارمز جیسا میں نے پچھلے لیکچر میں آپ کو کچھ گزارشات کی تھیں کہ جو انڈین گورنمنٹ تھی برٹش گورنمنٹ جو انڈیا میں کام کر رہی تھی اس کی یہ پالیسی تھی کہ وہ بیک وقت دو آسپیکٹ پہ کام کرتی تھی یعنی ایک طرف تو وہ پالیسی آف ٹائٹننگ اختیار کرتی تھی جس کے تحت لوگوں پہ دباؤ ڈالا جاتا تھا ان کو جیلوں میں ڈالا جاتا تھا سزائیں دی جاتی تھیں اور ہندوستان کے لوگوں کو پریشرائز کیا جاتا تھا تاکہ وہ ان کی حکومت کے خلاف بات نہ کریں اور وہ سموتھلی اپنا سسٹم آف گورنمنٹ جو اس کو چلا سکیں لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جب یہاں پہ لوگوں کی طرف سے ریزسٹنس بڑھتی تھی تو پھر ان کو خوش کرنے کے لیے پالیسی آف ریلیکسیشن کو اپنایا جاتا تھا اور اس پالیسی کے ذریعے پھر یہ نیا جو ایک کانسٹیٹیوشنل ڈاکومنٹ ہے وہ ہندوستان کے لوگوں کو دیا جاتا تھا ان کو کچھ مراعات دی جاتی تھیں اس میں تاکہ وہ جو ہے وہ سیٹسفائی ہو سکیں اور حکومت کے لیے مسائل پیدا نہ کریں پچھلے جو دو ایکٹس ہم نے پڑھے ان کا بھی میں نے کہا تھا کہ اسی طرح وہ بھی آئے لیکن یہاں پہ 1909 کا جو ایکٹ آیا اس سے پہلے جو معاملات تھے ان کو تھوڑا سا میں اس کا پس منظر ڈسکس کرنا چاہوں گا مثال کے طور پر 1904-5 میں روس اور اس کے درمیان جاپان کے درمیان جنگ ہوتی ہے اور یہ جنگ جو ہے جاپان چھوٹا سا ملک ہونے کے باوجود وہ روس کو پریشرائز کرتا ہے اور روس رشیا کے خلاف یہ جنگ وہ جیتتا ہے اس سے ہندوستان کے لوگوں میں بھی ایک پرسیپشن ڈیولپ ہوتی ہے کہ اگر ایک چھوٹا سا ملک جاپان رشیا کو ایک اتنی عظیم طاقت کو ایک اتنے عظیم ملک کو ہرا سکتا ہے اس کو شکست دے سکتا ہے اس کو ناکوں چنے چبا سکتا ہے تو وائی ناٹ انڈین کین گیٹ فریڈم فرام دی برٹش امپائر اور ہم کیوں نہیں ان کو پریشرائز کر سکتے تو یہ ایک طرح کی پرسیپشن یہاں پہ ڈیولپ ہو رہی تھی اور کچھ اس حوالے سے کام بھی ہو رہا تھا ہندوستان کے لوگوں میں اور وہ حکومت کے خلاف ریزسٹنس کو کریٹ کرنے کے حوالے سے کچھ معاملات جو ہیں وہ طے کر رہے تھے خاص طور پہ انڈین نیشنل کانگریس جو ہے وہ اس حوالے سے کام کر رہی تھی سو یہ ظاہری بات ہے یہ چیزیں جو ہیں یہ گورنمنٹ کو بھی معلوم تھیں کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ کانگریس اور ہندوستان کے لوگوں کی طرف سے کی جا رہی ہیں اسی پیریڈ میں 1906 میں برطانیہ میں الیکشنز ہوتے ہیں اور وہاں پہ نئی حکومت آتی ہے لیبر پارٹی کی حکومت آتی ہے 1905 میں آپ کو یاد ہوگا یہ ایک بڑا اہم واقعہ ہے ہندوستان کی تاریخ میں اور میں سمجھتا ہوں کہ اس واقعے نے ہندوستان کی تاریخ کا رخ بدل دیا یہ تھی پارٹیشن آف پنجاب پارٹیشن آف بنگال ان 1905 اب یہ جو 1905 کی پارٹیشن ہے اس کا اعلان برٹش گورنمنٹ نے 7 جولائی 1905 کو کیا یعنی لارڈ کرزن اس وقت ہندوستان کے وائس رائے تھے انہوں نے اس کا اعلان برطانیہ سے اس کی منظوری لینے کے بعد اس کا اعلان جو ہے وہ 7 جولائی 1905 کو کیا لیکن اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے اس پلان کی اور اس پارٹیشن کا جو لا تھا یا جو قانون تھا اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے وہ 16 اکتوبر 1905 کو ہوئی اب یہ ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈز پہ اس کو برٹش گورنمنٹ نے وداؤٹ دی ڈیمانڈ آف دی مسلمز اس کو ڈیوائڈ کیا تھا یعنی ایسٹرن اور ویسٹرن بنگال میں لیکن جو ہندو کمیونٹی تھی وہاں کی انہیں شاید اس پہ کچھ اعتراضات تھے لہٰذا انہوں نے اس کے خلاف احتجاج جو ہے وہ اس کو بلند کرنا شروع کر دیا احتجاج کرنا شروع کر دیا اور احتجاج میں پھر کانگریس نے بھی ان کو سپورٹ کیا اور کانگریس بھی اس احتجاج کا حصہ بن گئی اس سے ہوا کیا اس سے معاملات بگڑتے گئے کانگریس نے ایجیٹیشن کی سیاست کو اپنایا قتل عام ہونا شروع ہو گیا ہندوستان میں جو پہلی دفعہ ایک طرح کا آپ یوں سمجھ لیں کہ ایک ہندو مسلم فسادات ہوئے وہ اس دور میں ہوئے 1905 کے بعد ہوئے جب پارٹیشن آف بنگال کا اعلان کیا گیا تو بہت زیادہ فسادات ہوئے جس میں بے شمار انسانی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہوئیں
لہذا ایک طرح کی آپ کہہ لیں انریسٹ تھی پورے ملک میں، ہندوستان میں احتجاج تھا، اور یہ احتجاج جو ہے یہ مسلمانوں کے خلاف ایک طرح کا کانگریس کی طرف سے کیا جا رہا تھا، اور چونکہ اب مسلمان مشرق جو حصہ تھا بنگال کا جس کا دارالحکومت ڈھاکہ کو بنایا گیا، وہ فارچونیٹلی وہاں پہ مسلمان اکثریت میں تھے، اور اب کانگریس کو اور ہندو جو کمیونٹی تھی اس کو یہ اعتراض تھا کہ شاید وہاں پہ یہ اپنے اپنا علیحدہ ایک سسٹم ڈیولپ کریں گے، اور ہمارے جو ویسٹرن بنگال کی وہ جو ایلیٹ کلاس تھی اس کے جو گرفٹس اس سے باہر نکل سکیں گے، اور مسلمان بھی شاید ترقی کر سکیں، وہاں پہ کالجز بنائیں، یونیورسٹیز بنائیں اور آگے بڑھیں، اور مسلمانوں کے لیے ڈیولپمنٹ کے کام ہوں وہاں پہ. تو لہٰذا یہ سلسلہ جو ہے اس نے ہندوستان کی تاریخ کو بہت زیادہ متاثر کیا. لیکن اسی دور میں جب 1905 میں یہ احتجاج شروع ہوا تقسیم بنگال کے بعد، تو مسلمانوں کو بھی ریئلائز ہوا کہ یہ کانگریس جو ہے دیٹ از ناٹ پارٹی آف دی آل انڈینس ایز دیٹ واز کلیمڈ بائی دا انڈین نیشنل کانگریس، کہ وہ تمام جو کمیونٹیز ہیں انڈیا کی ان سب کو وہ ریپرزینٹ کرتی ہیں. تو یہاں پہ کانگریس نے ہندو کمیونٹی کا ساتھ دے کے تقسیم بنگال کے خلاف احتجاج میں حصہ دار بن کے مسلمانوں کو مایوس کیا. سو مسلمانوں نے اسی 1906 کا جو پیریڈ ہے اس میں یہ طے کیا کہ جو ہماری لیڈرشپ ہے وہ وائس رائے سے ملے، اور اس پیریڈ میں پھر وائس رائے چینج ہوتا ہے، لارڈ کزن کی جگہ پہ لارڈ منٹو وائس رائے بن کے ہندوستان آتا ہے. تو ہندوستان کے مختلف کونوں سے جو مسلم لیڈرشپ تھی جس میں بڑے بڑے نام تھے، 35 اراکین کا ایک وفد جو ہے وہ 1 اکتوبر 1906 کو لارڈ منٹو سے جا کے شملہ میں ملتا ہے، اور اس وفد کا جو سب سے اہم مطالبہ تھا، باقی مطالبات بھی تھے لیکن چونکہ ہمارا موضوع گورنمنٹ آف انڈیا 1909 ہے تو میں اس کی طرف اس کا رخ لیکچر کا موڑنا چاہ رہا ہوں. ان کا سب سے بڑا جو مطالبہ تھا وہ سیپریٹ رائٹ آف الیکٹوریٹ، رائٹ آف سیپریٹ الیکٹوریٹ جو ہے اس کی ڈیمانڈ تھی کہ ہندوستان کا جو مسلمان ہے اس کو اس کی آبادی کے تناسب سے اس کے لیے سیٹیں ریزرو کی جائیں، اور مسلمان ریپرزینٹیوز کو مسلمان ووٹر ہی اس کا انتخاب کریں، اور مسلمان لوگ جو ہیں اس کو اسمبلی میں بھیجیں. سو ایک دس واز دا رائٹ آف سیپریٹ الیکٹوریٹ وچ واز فرسٹلی ڈیمانڈیڈ بائی دی مسلم لیڈرشپ ان شملہ ڈیپوٹیشن ان 1906. سو وائسرائے نے ان سے کچھ وعدے وعید کیے، اس کے بعد یہ واپس آتے ہیں، اکتوبر کی یہ بات ہے، اکتوبر 1 کو یہ ملتے ہیں جا کے وائسرائے سے، اور اسی سال 1906 میں ڈھاکہ میں جو محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کا اجلاس تھا اس میں ہی یہ ریکوزیشن ریزولوشن پیش کی جاتی ہے اس کی مسلم لیگ کی، آل انڈیا مسلم لیگ کے قیام کی، اور اسی اجلاس میں مسلم لیگ کا قیام، آل انڈیا مسلم لیگ کا قیام عمل میں لایا جاتا ہے. اب اس کے بعد مسلم لیگ کی جو مسلمانوں کی جو ڈیمانڈ تھی اور مسلمانوں کے جو مطالبات تھے، اب وہ مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے جو ہیں وہ حکومت تک پہنچائے جانے لگے. سو مسلم لیگ نے بھی ڈیمانڈ کی، ادھر سے ایجوکیشن کی سیاست چل رہی تھی، مسلم ہندو فسادات چل رہے تھے، تو برٹش گورنمنٹ ان انڈیا وہ انڈر پریشر تھی، اور اب وہ پالیسی آف ٹائٹننگ کی بجائے ریلیکسیشن کی طرف دوبارہ آنا چاہ رہے تھے، اور اس لیے انہوں نے اعلان کیا کہ ہم جلد ہی ہندوستان کے لوگوں کے لیے کچھ نئی مراحل لے کے آ رہے ہیں. سو لارڈ منٹو جو ہے اس نے اعلان کیا کہ ایک مسودہ تیار کیا، اور ساتھ اعلان کیا کہ یہ مسودہ اپروول کے بعد جس میں بہت ساری مراحل ہندوستان کے لوگوں کو ملیں گی، یہ جب برٹش پارلیمنٹ اس کو ایکسیپٹ کر لے گی، اس کو پاس کر دے گی، تو اس کے بعد ہندوستان میں اس کی امپلیمنٹیشن ہو جائے گی. سو یہ مسودہ لارڈ منٹو اور لارڈ مارلے، لارڈ منٹو واز دا وائس رائے آف انڈیا ایٹ دیٹ ٹائم اینڈ لارڈ مارلے واز دی سیکرٹری آف اسٹیٹ فار انڈیا. سو ان دونوں کی کاوشوں سے، کیونکہ یہ مسودہ قانون جس کو ہم گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1909 کہتے ہیں یہ پاس ہوا، اس لیے اس کو منٹو مارلے ریفارمز کے نام سے بھی، یا مارلے منٹو ریفارمز کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. تو اس ایکٹ کی اب ہم مین جو اس کی کریکٹرسٹکس ہیں ان کی بات کریں گے، جو اس کے مین فیچرز ہیں ان کی ہم بات کریں گے. تو انڈر دس ایکٹ فرسٹ ون واز دی انلارجمنٹ آف دی لیجسلیٹو کاؤنسل آف گورنر جنرل اینڈ دی گورنرز آف دی ویریس پروونسز. یعنی جو لیجسلیٹو کاؤنسل تھی جس کا کام قانون سازی کرنا تھا ہندوستان کے معاملات میں،
जो हमने 1992 के एक्ट में पढ़ा कि उसमें जो एडिशनल मेंबर्स थे उनकी तादाद जो है वो 10 से 20 कर दी गई, यानी मिनिमम उसमें 10 थे और मैक्सिमम उसमें 20 थे। ये और दैट वाज द ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर इंडिया एंड द गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया टू अपॉइंट दैट पर्टिकुलर मेंबर्स। असल में वहाँ पे इलेक्शन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, वो जस्ट नॉमिनेशन थी और हिंदुस्तान के लोगों को भी उसमें कुछ को वहाँ पे शामिल किया गया। लेकिन अब जो बात हो रही है, अब बात आगे बढ़ रही है, थोड़ी सी मराहत में इजाफा हो रहा है हिंदुस्तान के लोगों के लिए। इसमें पहली बात तो ये है कि ये जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है इसके मेंबर्स की तादाद को बढ़ा दिया गया। अब ये मेंबर्स जो हैं इनकी तादाद जो है वो बढ़ा के अब 20 नहीं रखी गई बल्कि वो 60 मेंबर्स कर दिए गए, यानी जो लेजिस्लेटिव काउंसिल होगी वायसराय की उसके टोटल मेंबर्स की तादाद जो होगी वो 60 होगी। जाहिर बात है जब उसकी तादाद को बढ़ाया गया तो उसमें फिर हिंदुस्तानियों की जो नॉमिनेशन है या इलेक्शन के जरिए उनका इलेक्ट होना है वो ज़्यादा मुमकिन हो सका और इससे हिंदुस्तान के लोगों में भी हुकूमत में शमूलियत का जो शऊर है और जो डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हैं उनका थोड़ा सा जो है वो उनको पता चला। सो इसी एक्ट में प्रिपरेशन ऑफ सेपरेट इलेक्टोरल रोल्स वाज आल्सो ऑर्डर्ड, यानी अब इलेक्शन का कॉन्सेप्ट क्योंकि इसमें आ रहा था तो जो इंतखाबी फहरिस्तें हैं उनकी तैयारी का भी हुक्म दिया गया और कहा कि सारे हिंदुस्तान में जो एलिजिबल लोग होंगे जो इलेक्शन के जो वोटर्स के लिए जो क्वालिफिकेशन हैं उन पे उस मेयार पे पूरे उतरते होंगे, उस स्टैंडर्ड पे पूरे उतरते होंगे, उनके लिए उनका नाम जो है वो वोटर लिस्ट में इंदराज किया जाएगा, तो ये भी इसका एक हिस्सा था। सो जैसे मैंने पहले कहा कि जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है उसको एक्सपेंड किया गया और अथॉरिटी ऑफ द लेजिस्लेटिव काउंसिल वाज आल्सो इन्हांस्ड, यानी सिर्फ उसकी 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 जो तादाद है उसकी जो स्ट्रक्चर है उसको ही चेंज नहीं किया गया, उसकी कंपोजिशन को ही चेंज नहीं किया गया बल्कि उसकी जो उसके जो इख्तियारात हैं उसकी जो अथॉरिटी है उसको भी चेंज किया गया। अब वो चेंजेस क्या थी, इंडियन मेंबर्स आर अलाउड टू इलेक्ट देयर मेंबर फॉर द लेजिस्लेटिव काउंसिल, दे कुड आल्सो बी नॉमिनेटेड बाय द गवर्नर जनरल। एक तो ये किया गया कि इलेक्शन का कॉन्सेप्ट, अब जितने मेंबर्स 60 की तादाद है ये सारे के सारे मेंबर्स जो हैं ये बजरिया इलेक्शन नहीं आते थे, इसमें वो नॉमिनेशन भी मौजूद थी। और ये भी आपको मैं बता दूं कि इस एक्ट में जो नॉमिनेटेड मेंबर्स थे बाय द वायसराय और द सेक्रेटरी स्टेट फॉर इंडिया, इनकी तरफ से जो नॉमिनेट मेंबर किए जाते थे और मोस्टली ये इख्तियार वायसराय के पास ही होता था और वही उसको नॉमिनेट करता था, उनकी तादाद को अब 60 कर दिया गया था, मेंबर्स की तादाद को बढ़ा दिया गया था। तो इसमें अब ये जो 60 मेंबर्स हैं इनमें से जो मेंबर नॉमिनेटेड की होंगे जो उसकी तरफ से वायसराय की तरफ से नॉमिनेट किए जाएंगे उनकी तादाद ज़्यादा थी उन मेंबर्स के जिनको इलेक्ट किया जाएगा बाय द पीपल ऑफ इंडिया, एंड जिसको हिंदुस्तान के लोग जिन लोगों को इलेक्ट करेंगे उनकी तादाद कम होगी और जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होंगे उनकी तादाद ज़्यादा होगी। इससे क्या था, इससे ये था कि जो ब्रिटिश जो पॉलिसीज़ हैं उन पे कोई असर नहीं होता था, यानी इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा हिंदुस्तान के मामलात में, इस वास्ते कि जब भी कोई बिल पास होता था तो वो मेजॉरिटी, जहरी बात है बिल पास करने के लिए चाहिए होती तो मेजॉरिटी मेंबर्स उन मेंबर्स की थी जो नॉमिनेटेड होते थे, और नॉमिनेटेड वही मेंबर्स होते थे जो बरतानवी पॉलिसीज को तस्लीम करते थे या वो बरतानिया के ही मेंबर्स होते थे। अब यूं कह लें कि बरतानिया के जो फेवर करने वाले मेंबर्स थे या उनकी पॉलिसीज पे चलने वाले जो मेंबर्स थे जिन्होंने हमेशा हर लिहाज से उनको सपोर्ट किया वो इसमें नॉमिनेट किए जाते थे। अच्छा, इसके अलावा एक तो ये हो गया कि नॉमिनेशन होती थी और कुछ इलेक्शन का कॉन्सेप्ट भी रखा गया कि गवर्नर जनरल नॉमिनेट भी करेगा लेकिन इसके साथ साथ इलेक्शन भी होगा और इंडियन जो लोग हैं उनको ये इख्तियार मिला कि वो अपने मेंबर्स को इलेक्ट करके लेजिस्लेटिव काउंसिल में भेजें। अब लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है उसका फंक्शन, जैसे मैंने पहले कहा कि उसकी पावर्स और अथॉरिटीज जो हैं उसको भी इन्हांस किया गया, उसको भी बढ़ाया गया। क्या फंक्शन थे, क्या इजाफा किया गया उन पावर्स में, नंबर वन, एन इंडिविजुअल मेंबर वाज अलाउड टू रेज क्वेश्चंस एंड सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस, यानी कोई भी सिंगल शख्स मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट या मेंबर ऑफ द लेजिस्लेटिव काउंसिल उसको इख्तियार था कि वो हुकूमत के किसी वजीर से या गवर्नमेंट से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता था और अगर उस क्वेश्चन का सेटिस्फैक्ट्री आंसर नहीं आता तो उससे रिलेटेड सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी पूछ सकता था। और आपको ये पता होना चाहिए कि डेमोक्रेटिक सिस्टम में
ये जो क्वेश्चनिंग का प्रोसेस है, ये क्वेश्चन आवर्स जो है वो बकायदा हर पार्लियामेंट में मौजूद होते हैं, और इसमें ये एक असल में अकाउंटेबिलिटी का एक हथियार है जो अपोजिशन के पास होता है, और जो आईनी होता है, कानूनी होता है, जिसको आईन जो है वो सुपरवाइज करता है और आईन इसके फेवर करता है, आईन में ये सब कुछ दिया हुआ होता है। लिहाजा ये जो अपोजिशन का कोई भी मेंबर या कोई भी मेंबर इवन वो सवाल कर सकता था हुकूमत से कि जनाब आपने ये जो बजट है या ये जो एलोकेशन की है बजट की, ये किस तरह की है। उनसे उनके कामों पे क्वेश्चंस होते थे, और जहरी बात है जब उनका जवाब आता था तो आवाम तक पहुंचता था, उससे आवाम में हौनो बढ़ती थी। तो ये एक कॉन्सेप्ट ऑफ अकाउंटेबिलिटी जो है वो इसमें रखा गया कि लोगों को, मेंबर्स को ये सवाल करने की इजाज़त दे दी गई कि हुकूमत से वो किसी भी मामले पे सवाल भी कर सकते हैं, और अगर उसका सेटिस्फैक्ट्री जवाब नहीं आता तो फिर ज़ैली सवाल यानी सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी उस पर कर सकते हैं। इसके अलावा मैटर्स ऑफ जनरल इंटरेस्ट कुड आल्सो बी डिस्कस्ड इन द काउंसिल, यानी जो आम कॉमन लोगों के इंटरेस्ट के, महंगाई और इस तरह के जो मसाइल होते हैं जिनका ताल्लुक आम लोगों के साथ होता है, उनको भी इस काउंसिल में डिस्कस करने की इजाज़त दे दी गई, ये उससे पहले नहीं थी। इसके अलावा एन इंडिविजुअल मेंबर्स ऑफ काउंसिल वाज आल्सो अलाउड टू मूव रेजोल्यूशन रिलेटेड टू द अल्टरेशन ऑफ टैक्स, ये एक बहुत बड़ी बात थी कि अगर वो समझता है, कोई भी मेंबर अगर ये समझता है कि ये जो टैक्स लगे हुए हैं, ये टैक्स बहुत ज़्यादा है, ये आवाम की जो कैपेसिटी है टैक्स देने की उससे ज़्यादा है, ये इस्तेहसाल हो रहा है लोगों का, तो उस टैक्स को वो आल्टर करने की यानी उसको बदलने की वो रेजोल्यूशन जो है वो मूव कर सकता था असेंबली में, और अगर वो रेजोल्यूशन यकीनी तौर पर पास हो जाती है तो फिर, अब तो ये रेजोल्यूशन जब पास होती है तो किसी हद तक हुकूमत की जिम्मेदारी बन जाती है, मॉरल जिम्मेदारी बन जाती है कि वो उसको अप्लाई करे, लेकिन उस पीरियड में ये जरूरी नहीं था कि अगर रेजोल्यूशन पास हो जाती है तो हुकूमत उस पर अमल भी करे। उसके बाद अगली जो बात अहम थी इसकी पावर्स के हवाले थे, ऑफिशियल मेजोरिटी वॉज गिवन अप इन द प्रोविंसेस बट इट रिटेन इन द सेंटर, यानी जो मेजोरिटी होती है, ऑफिशियल मेजोरिटी का मतलब ये होता है कि वो मेजोरिटी जिससे कोई बिल पास होता है, अब ये मेजॉरिटी जो है वो 50% होती है, ये मरकज में ये रखी गई 50% रखी गई, लेकिन सूबों में इसको हटा दिया गया, सूबों में ये ज़रूरी नहीं समझी गई, वहाँ पे इसको जो है वो इस मेजॉरिटी को हटाया गया जिसको हम ऑफिशियल मेजॉरिटी कहते हैं, लेकिन वहाँ पे वर्किंग मेजॉरिटी जो है उसको अपनाया गया। अब ऑफिशियल मेजॉरिटी तो 51% या 50% से अबव जब होगा तो वो ऑफिशियल मेजॉरिटी होगी, यानी टोटल मेंबर जितने हैं असेंबली के उसका 51% जो है ये ऑफिशियल मेजॉरिटी है, लेकिन वर्किंग मेजॉरिटी वो होती है कि जो लोग असेंबली के अंदर बैठे हैं, मतलब 200 अगर तादाद है मेंबर्स की तो उसमें से 100 मेंबर असेंबली में बैठा है, 100 बैठा ही नहीं है, तो वो जो 100 बैठा है उसकी फिर जो होगी मेजॉरिटी वो वर्किंग मेजॉरिटी कहलवाएगी। तो सूबों में तो वर्किंग मेजॉरिटी का कॉन्सेप्ट आ गया कि वर्किंग मेजॉरिटी के बुनियाद पे कोई बिल पास किया जा सकता था, लेकिन मरकज में जो ऑफिशियल मेजॉरिटी है उसको ही बरकरार रखा गया। इसके अलावा एक और चीज जो बड़ी अहम थी वो ये थी कि द मेंबरशिप ऑफ द प्रोविंसेस ऑफ बंगाल, यूपी, बिहार, बंबई, मद्रास, उड़ीसा वाज फिक्स्ड एट 50 मेंबर, यानी ये बड़े सूबे थे, यहाँ पे जो इन सूबों की लेजिस्लेटिव काउंसिल्स बनेगी उनके मेंबर्स की तादाद भी फिक्स कर दी गई और वो 50 थी, लेकिन जो छोटे सूबे थे मिसाल के तौर पर पंजाब था, बर्मा था, आसाम था, यहाँ पे जो मेंबरशिप थे उनकी तादाद 30 फिक्स की गई, 30 बड़े सूबों की जिनमें उड़ीसा है, बिहार है, बंबई है, मद्रास है, बंगाल है, यूपी है, ये बड़े सूबे थे, इनमें क्या था, इनमें जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थी इन प्रोविंसेस की उनके मेंबर्स की तादाद 50 फिक्स की गई, और जो छोटे सूबे थे जिनमें पंजाब है, जिनमें बर्मा है, जिनमें आसाम था, बर्मा वाज आल्सो द पार्ट ऑफ इंडिया एट दैट टाइम एंड दैट वाज अ प्रोविंस अंडर द ब्रिटिश गवर्नमेंट, सो इस वास्ते वो भी बर्मा जो है उसको भी हम इसमें शामिल करेंगे, और जो छोटा सूबा था लिहाजा यहाँ पे 30 नशीस्तें जो है वो मखसूस रखी गई। द इंडियन वर इंक्लूडेड इन द एग्जेक्टिव काउंसिल ऑफ द वायसराय एंड इन द प्रोविंशियल एग्जेक्टिव ऑफ द काउंसिल, ये जो एग्जेक्टिव काउंसिल है जिसने इन लेजिस्लेटिव काउंसिल के बनाए हुए कवानीन को इम्प्लीमेंट करना होता है, उस काउंसिल में भी इंडियन जो है उनकी उनको इंक्लूड किया गया, उनको शामिल किया गया, और ये एक बहुत बड़ी बात थी। अगली बात जो है थी वो प्रोविंशियल लोकल बॉडीज का जो था इलेक्शन वो उसकी बात की गई, और जो वोटर है, जो वोट देने का इख्तियार है वो किसको दिया गया,
In the provinces, university senators, landlords, district board members, members of the municipalities, and the members of the Chamber of Commerce and Industries were to elect the members of the Legislative Council. यानी जो local bodies के member हैं, trade unions के members हैं, university senates के member हैं, syndicates के member हैं, उनको हक दिया गया और जो बड़े-बड़े जिम्मेदार थे, उनको हक दिया गया कि वो सिर्फ वोट दे सकते हैं। यानी जो qualifications थी voters की, वो बड़ी strict थी और हर शख्स जो है, वो जिसको हम adult franchise कहते हैं कि हर 18 या 21 साल का जो बंदा है, वो वोट दे सकता है, वहाँ पे ऐसी बात नहीं थी। ये चंद लोग थे, उसमें qualifications उनकी रखी गई, वो जो local bodies के member थे, वो वोट देने के अहल थे। इसके अलावा ट्रेड यूनियंस जो होती हैं, ये ताजरों के यूनियंस, इनके मेंबर्स जो हैं, उनको वोट देने का इख्तियार था। लैंडलॉर्ड्स जो थे, उनको इख्तियार था, वो एक मखसूस जमीन की मिकदार रखी गई थी एकड़ में, इतने एकड़ अगर लैंड हो किसी के पास तो वो शख्स एलिजिबल है वोट देने के हवाले से। इसी तरह यूनिवर्सिटीज के जो सिंडिकेट्स के मेंबर्स होते हैं और जो सेनेट्स के मेंबर होते हैं, उनको इख्तियार दिया गया कि वो वोट दे सकते हैं, बाकी आम कॉमन लोग जो है, उनको इख्तियार नहीं था कि वो वोट दे सकें। और सबसे बड़ी और अहम बात जो मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, जिसकी वजह से ये एक्ट पहचाना जाता है, जिसकी जो पहचान है इस एक्ट की, वो ये है, द मुस्लिम्स वर गिवन द राइट ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट। यानी हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं, उनको अपने नुमाइंदे खुद मुंतखब करने का इख्तियार दिया गया। यानी राइट ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट का मेंबर मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि मुसलमान मेंबर्स जो हैं, उनको मुसलमान वोटर ही इलेक्ट करेंगे। और इसका मतलब दूसरा यह है कि मुसलमानों के लिए लेजिस्लेटिव काउंसिल में फिर सीटें रिजर्व होंगी, और उन रिजर्व सीटों पे उनकी पॉपुलेशन के मुताबिक, वो जो रिजर्व सीटें होंगी, उन पे मुसलमान कैंडिडेट ही इलेक्ट हो सकेगा, और जो उसको वोट देंगे वो भी मुसलमान वोटर होंगे। सो ये एक बहुत बड़ी आप कह लें कि मुसलमानों के लिए फेवर थी। इसके अलावा लेफ्टिनेंट गवर्नर्स वर अपॉइंटेड इन बंगाल, बंबई एंड मद्रास। दीज प्रोविंसेस वर गिवन राइट टू फॉर्म देयर ओन काउंसिल्स। यानी इन सूबों में, बंगाल में, बंबई में, मद्रास में, यहाँ पे जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर्स जो है, उनको अपॉइंट किया गया और इनको इख्तियार दिया गया कि ये अपनी काउंसिल जो है वो खुद भी तश्कील कर सकते हैं। चूंकि ये बहुत बड़े सूबे थे, तो लिहाजा इनको ये पावर जो है वो दे दी गई। अब थोड़ा सा हम अगर आगे बढ़ें तो इससे ये जो मिंटो मार्ले रिफॉर्म्स हैं, इनके इन पे क्रिटिसिज्म बड़ा आया। सही बात है, क्रिटिसिज्म तो आएगा, क्योंकि उसमें कुछ डिफेक्ट्स ऐसे थे जिनकी बुनियाद पे इसको क्रिटिसाइज किया गया। और उनमें सबसे बड़ा जो डिफेक्ट था वो ये था कि मिंटो मार्ले रिफॉर्म्स डिड नॉट प्रोवाइड फॉर मोड ऑफ इलेक्टिंग द रिप्रेजेंटेटिव। यानी इसने ये नहीं बताया था कि ये जो रिप्रेजेंटेटिव लेजिस्लेटिव काउंसिल के रिप्रेजेंटेटिव हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर्स हैं, उनको इलेक्ट कैसे किया जाएगा। प्रोसीजर जो है, वोटर्स की डेफिनेशन भी बता दी, लेकिन प्रोसीजर जो है वो उस हवाले से ये खामोश था। इसके अलावा द सिस्टम फेल्ड टू डेवलप अ सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी अमंग द रिप्रेजेंटेटिव। इस पे रिप्रेजेंटेटिव पे कुछ चेक एंड बैलेंस नहीं था, इसलिए वो जो सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी होता है, चूंकि अगर आपके पीछे एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन हो और आप उनसे कुछ वादे करके आए हों और आप उनको ये कह के आए हों कि हम आपके लिए ये करेंगे, हम आपके लिए वो करेंगे, चूंकि इसके पीछे तो बहुत बड़ा कोई पॉपुलेशन तो थी नहीं, चंद लोग होते थे जिन्होंने, जो क्वालिफाइड होते थे वोट के लिए, वोट कास्ट करने के लिए, तो लिहाजा उनका वोट ही जो है उसको, वो चंद लोग होते थे, तो उनका इतना प्रेशर नहीं होता था रिप्रेजेंटेटिव पे। और रिप्रेजेंटेटिव उस दौर में कौन बनता था, जहरी बात है, जो पावरफुल होता था वही रिप्रेजेंटेटिव बनता था। और ये जो बीडी मेंबर्स हैं या ट्रेड यूनियंस के मेंबर्स हैं, इनसे वो खुद बजाते खुद पर्सनली बहुत ज्यादा पावरफुल होता था, लिहाजा वो इनके सामने अकाउंटेबल होता ही नहीं था। इसके अलावा द वोटिंग राइट्स वर सुकीज्ड विच मेड द इलेक्टोरेट टू नैरो एंड रिस्ट्रिक्टेड। यानी वही बात जो अभी मैं कह रहा था कि ये इसको इतना कम कर दिया गया, क्वालिफिकेशन इतनी स्ट्रिक्ट रखी गई कि उस मेयार पे बहुत कम लोग पूरे उतरते थे जो वोट देने के अहल थे। सो गो के काउंसिल्स के मेंबरान की तादाद को तो बढ़ा दिया गया और इलेक्शन को भी मुतारिफ करवाया गया, लेकिन हिंदुस्तान के लोग इस पे फिर भी मुतमिन नहीं थे, और उन्होंने दो रीजंस की वजह से इस पे एतराज किया। पहली रीजन जो मैंने आपके सामने रख दी कि वो स्ट्रिक्ट क्वालिफिकेशंस ऑफ फ्रेंचाइज, वो क्वालिफिकेशन एजुकेशन की थी, प्रॉपर्टी थी, टैक्स था, और इसके बाद द सिस्टम ऑफ इलेक्शन वाज इनडायरेक्ट। ये सिस्टम जो था वो डायरेक्ट नहीं था, वो लोग जो हैं
जो ये छोटे जो मेंबर्स ऑफ लोकल बॉडीज हैं, म्यूनिसपैलिटीज के मेंबर, इनको जो लोग इलेक्ट करते थे वो इनको इलेक्ट, आम कॉमन लोग जो हैं वो इनको इलेक्ट करते थे और ये फिर आगे इन मेंबर्स को इलेक्ट करते थे। तो ये इनडायरेक्ट मेथड्स जो है वो अडॉप्ट किया गया, तो इस पे उन्हें एतराज था हिंदुस्तान के लोगों को। लोकल गवर्नमेंट जो है के मेंबर जो हैं वो इलेक्टोरल कॉलेज, आम लोग जो हैं वो लोग मिलजुल कर जो क्वालिफाइड होते थे फॉर वोट, वो किसको मुंतखब करते थे, वो इलेक्टोरल कॉलेज को मुंतखब करते थे। इलेक्टोरल कॉलेज क्या था, उसमें ये थे लोकल बॉडीज के मेंबर्स थे, मेंबर्स ऑफ द यूनिवर्सिटी सिंडिकेट जो हैं उसके मेंबर्स थे, इसके अलावा जो ट्रेड यूनियंस हैं उनके मेंबर्स थे, जो म्यूनसिपैलिटीज हैं शहरों में और उनके मेंबर्स जो हैं, उन सबको ये राइट था वोट देने का। सो ये जो सारे लोग थे इनको हम इलेक्टोरल कॉलेज कहेंगे और ये लोग मिलके मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली का इंतखाब करते थे, और यानी इंपीरियल लेजिस्लेटिव मेंबर्स ऑफ प्रोविंशियल असेंबली का इंतखाब करते थे, और प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर्स जो हैं वो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल या जिसको हम सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल है उसका उसके मेंबर्स का इंतखाब करते थे। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जो वेटेज है वो बहुत ज़्यादा जो इख्तियार है वो लैंडलॉर्ड्स को और ये जो मुख्तलिफ इन्फ्लुएंशियल्स मेंबर्स थे उस वक्त सोसाइटी के उनको दिया गया, कॉमन लोग जो हैं इसका हिस्सा नहीं थे। सो इस बुनियाद पे इस पे बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म आया और ये जो लोकल पार्टीज हैं उनका भी जो इफेक्टिव कंट्रोल होना चाहिए था वो उस तरह नहीं हो सका। उसकी रीजन ये थी कि लोगों की बराह रास्त इन्वॉल्वमेंट इसमें नहीं थी, लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद इसकी सिग्निफिकेंस भी है। मिंटो मॉले रिफॉर्म्स इंपॉर्टेंट भी हैं, सिग्निफिकेंट भी हैं, उनकी कुछ अहमियत भी है, अब हम टोटली इनको इग्नोर नहीं कर सकते। वो क्या सिग्निफिकेंट पॉइंट्स हैं, वो क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। पहली बात कि मिंटो मॉले रिफॉर्म्स गेव इम्पीटस टू द कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट इन इंडिया, यानी हिंदुस्तान में कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट का जो एक पेस है उसको उसकी इब्तदा हुई यहाँ से, और हिंदुस्तान के लोगों की इन्वॉल्वमेंट जो है वो पॉलिटिक्स में शुरू हुई। दूसरी बात, दीज रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस द सिस्टम ऑफ इलेक्शन फॉर द फर्स्ट टाइम विच क्रिएटेड अ ग्रेट डील ऑफ पोलिटिकल अवेयरनेस अमंग द इंडियन पीपल, यानी ये जो रिफॉर्म्स हैं इसमें इलेक्शन का प्रोसेस जो है इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया, और इस इलेक्शन प्रोसेस ने, जी मैं सिग्निफिकेंस के हवाले से बात कर रहा था, मिंटो मॉले रिफॉर्म्स की सिग्निफिकेंस क्या है खासतौर पर उस पीरियड में हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स में। तो पहली बात मैंने इसमें ये रखी आपके सामने कि मिंटो मॉले रिफॉर्म्स जो हैं ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट जो इंडिया में है उसके लिए एक बुनियाद साबित हुई, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट का जो प्रोसेस है हिंदुस्तान में प्री पार्टीशन का जो इंडिया है, ब्रिटिश इंडिया जिसको हम कहते हैं, उसमें ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसने कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क की बुनियाद रखी। दूसरी चीज़ ये थी कि ये रिफॉर्म्स जो हैं इन्होंने हिंदुस्तान में पहली दफ़ा सिस्टम ऑफ इलेक्टोरेट या सिस्टम ऑफ इलेक्शन जो है उसको मुतारिफ करवाया, और इससे लोगों में इंडियन पीपल में इसमें जो है वो बड़ी पोलिटिकल अवेयरनेस जिसको आप कहते हैं पोलिटिकल अवेयरनेस पैदा हुई। और सबसे अहम बात वो ये थी कि द एक्सेप्टेंस ऑफ द राइट ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर द मुस्लिम्स इन्हांस्ड देयर पोलिटिकल इंपॉर्टेंस एंड सिग्निफिकेंस, यानी मुसलमान जो हैं उनको ये जो राइट ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट मिला इससे हिंदुस्तान की पोलिटिकल अफेयर्स में मुसलमानों की जो इम्पॉर्टेंस है, मुसलमानों का जो रोल है उसका इजाफा हुआ, और इससे मुसलमानों की अहमियत जो है उसमें इजाफा हुआ। और यूँ आप कह लें कि इससे आप हिंदुस्तान के जो लोग हैं उनको दो हिस्सों में तकसीम किया गया, मुस्लिम्स और नॉन मुस्लिम्स, और यहीं से जो आइडिया ऑफ पाकिस्तान है वो इमर्ज होता है, और आहिस्ता आहिस्ता ये राइट ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट मुसलमानों की 1935 की एक्ट तक ये मुसलमानों का साथ देता है, और इसी की बुनियाद पे 45-46 के फिर इंतखाबात हुए जिनमें मुस्लिम लीग बड़ी एक फुल फ्लैश विक्ट्री के साथ जीती और पाकिस्तान की बुनियाद पड़ी। सो ये इस पे इसकी इंपॉर्टेंस है। और नेक्स्ट जो हमारी क्लास होगी इंशाल्लाह वो होगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 पे, जिसको मोंटेगो जेम्स फोर रिफॉर्म्स के नाम से जाना जाता है, उसको हम अगले लेक्चर में इंशाल्लाह लेंगे। सो थैंक यू सो मच, अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा आपको ये कैसा लगा सारा सिलसिला, और आप मुझे बताएंगे आपकी फ़ीडबैक जब मुझे आएगी तो फिर मैं उसको आपकी फ़ीडबैक के नुक्ते नज़र के हवाले से ही फिर इसको बेहतर करने की कोशिश करूँगा। तो मुझे आपकी फ़ीडबैक की ज़रूरत होती है, आप ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि इसमें क्या इम्प्रूवमेंट्स हो सकती हैं। सो थैंक यू सो मच, अल्लाह ब्लेस यू ऑल।